हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं सुपर ऑडियो की ओर से आज आपके लिए लेकर आया हूँ यामाहा का नेचुरल साउंड कैसेट डैग मॉडल नंबर है KXW421। काफ़ी पॉपुलर मॉडल है। 321 आता है और ये 421 भी आता है। मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। फुल वर्किंग है। बोथ साइड ऑटो रिवर्स, रिवाइंड, फॉरवर्ड, प्ले, स्टॉप वगैरह, डायरेक्शन सब कुछ फुल वर्किंग है। रिकॉर्डिंग भी अच्छी क्वालिटी में करके दिखा दूंगा आपको। मेन पावर ऑन करेंगे आपको इसका डिस्प्ले शो होगा। इस साइड इसके मोड के लिए, डोल्बी एनआर के लिए, अजैक के लिए ये रिकॉर्डिंग कर सकते हैं नॉर्मल एंड हाई स्पीड पर। यहाँ ए डैक के लिए यहाँ दे सकते हैं प्ले, ये डायरेक्शन, ये रिवाइंड, ये फॉरवर्ड, स्टॉप, ये रीसेट से ऐसे 0-0 हो जाता है। बाकी सेम ये इस साइड पे मतलब डैक बी के लिए एजेक्ट, ये प्ले, रिवाइंड, फॉरवर्ड, स्टॉप, पॉज, ये डायरेक्शन, ये रीसेट के लिए। ये प्ले ट्रिम का ये ऑप्शन आता है 421 वाले मॉडल में ही आता है। ये इसे ट्रैवल क्वालिटी हाई हो जाती है बेस बैलेंस के लिए, एंड ये इसके लेवल है ये फॉर्म्स के लिए। कोई कैसे लगाता हूँ, कराता हूँ साउंड क्वालिटी चेक। ये प्ले, डायरेक्शन, ऑटो रिवर्स, दीवानों सा हाल हुआ हमको तो उनसे प्यार हुआ, डोल्बी बी, धीरे से वो पास आए, चुपके से इजहार हुआ अपना। डायरेक्शन, ये यहाँ से स्टॉप है, यहाँ से रिवाइंड है, स्टॉप, ये फॉरवर्ड है, स्टॉप। फुल वर्किंग है कैसेट प्लेयर बिल्कुल। ये तो डैग ए साइड थी, अब दिखाता हूँ डैग बी साइड। सेम कैसेट लगाएंगे प्ले के लिए। उनसे प्यार हुआ, दीवानों सा हाल हुआ हमको। डायरेक्शन दिखाता हूँ, प्ले ट्रिम देख सकते हैं, ट्रेवल लो, हाई, स्टॉप, रिवाइंड, स्टॉप, फॉरवर्ड, स्टॉप, ये प्ले। ये सॉन्ग चेंज हो चुका है। थोड़ा सा रिवाइंड करके आपको दिखाता हूँ। ये प्ले, मतलब फुल वर्किंग, रिवाइंड, फॉरवर्ड, प्ले, ऑटो रिवर्स सब कुछ फुल वर्किंग है। मैंने स्टार्टिंग में आपको वीडियो में बताया था। आइए अब रिकॉर्डिंग कैसे करनी है वो दिखाता हूँ मैं आपको। तो एक ब्लैंक कैसेट लगाएंगे आप इसमें डैक बी में, इसमें रिकॉर्डिंग लेना चाहते हैं। एक सेकंड में इसे डायरेक्शन इस साइड कर देता हूँ। ये मेरी रिकॉर्डिंग की कैसेट है, इसमें रिकॉर्डिंग एक सर करके चेक करता हूँ। बाकी एक सॉन्ग की कैसेट इस साइड लगाएंगे, रिकॉर्डिंग के लिए इस साइड लगाएंगे। सिंपल, हाई, नॉर्मल दोनों स्पीड से कर सकते हैं। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। स्टॉप, स्टॉप, यहाँ से निकाल लेता हूँ हिंदी सॉन्ग की कैसेट। आइए देखते हैं रिकॉर्डिंग कैसे आई है। ये स्टॉप, इसमें मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो पहले का सॉन्ग भी मतलब आएगा, इसमें देख सकते हैं। यहाँ रिकॉर्डिंग आ जाएगी। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। बस
यहीं तक मैंने रिकॉर्डिंग आपको इसमें करके दिखाई। उसमें जो पहले जो मतलब सॉन्ग प्ले हुआ, क्योंकि मैं इसमें रिकॉर्डिंग ही करता हूँ तो इसलिए वो सॉन्ग मतलब जो पहले वाला प्ले हुआ रिकॉर्डिंग ही इसी के ऊपर मतलब करके चेक करते रहता हूँ, तो वो पहले का सॉन्ग था। बाकी रिकॉर्डिंग भी मैंने आपको चेक कराई, फुल वर्किंग है ओवरऑल, रिकॉर्डिंग भी प्ले वगैरह भी सब कुछ फुल वर्किंग है और अच्छी कंडीशन है। चलिए दिखाता हूँ बैक साइड। देख सकते हैं गाइस, ये बैक साइड, ये वोल्टेज सिलेक्टर, यामा मॉडल नंबर है इसका KXW421, मेड इन मलेशिया का प्रोडक्ट है। इसका सीरियल नंबर है। प्ले के लिए इस साइड, रिकॉर्डिंग के लिए इस साइड आप RC सॉकेट लगा सकते हैं। चलिए बताता हूँ प्राइस। गाइस प्राइस बता देता हूँ, बहुत रीजनेबल प्राइस में लाया हूँ। ये आपको डबल कैसेट डेक यामा का मिल जाएगा 10,000 टोली, केवल 10,000 रुपये में ये प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा। ये मॉडल 421 है, जिसमें प्ले ट्रिम का भी ऑप्शन होता है और इनसाइड कंडीशन भी अच्छी है और फुल वर्किंग है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में दिखाई। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है लेना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन टाइटल में कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर अवेलेबल है, आप मुझे इन्फॉर्म कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू प्रोडक्ट के साथ। थैंक यू।